لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعترته الطاهرين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين قرآن حكيم قرآن بشیر کی صاحبان ایمان کے لیے بشارت ہے کہ اپنے دل میں حزن کو جگہ مت دو اور کمزوری کا احساس نہ کرو، اگر تم صاحبان ایمان میں سے ہو تو تم ہی غالب رہنے والے ہو۔ وحن و محزونی، سرنگونی اور حزن یہ کافروں کی تقدیر ہے، مومنوں کی تقدیر میں اللہ نے سربلندی اور اطمینان قلبی لکھ دی ہے۔ امام خمینی اور امام موصوف کے بعد فکر خمینیت سے پر دماغوں نے ایمان کے دعوے میں رتب اللسان افراد کے سامنے ثابت کر دیا کہ ایمان حقیقی و اصلی کہاں ہے۔ آج مشرق وسطی میں سربکف مجاہدین، بلکہ اقبال کی زبان میں کہا جائے تو وہ دنیا جو مردم چشم زمین کی کالی دنیا اور عالم اسلام کی بلالی دنیا ہے، جسے افریقہ کہا جاتا ہے، اس ملک میں بھی ایمان سے سرشار اور خمینی فکر کے شمع بردار افراد اس آیہ کریمہ کی بشارت کا آئینہ بنے ہوئے ہیں۔ میرا موضوع چونکہ اقبال کا مرد مومن اور امام خمینی ہے، اقبال نے حالانکہ امام خمینی کے زمانے کو درک نہیں کیا ہے اور اس زمانے کا مشاہدہ نہیں کیا جو عہد خمینی ہے۔ عہد خمینی میں مطلقاً روا روی میں نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ جو عہد ساز شخصیتیں ہوتی ہیں وہ اپنے زمانے سے نہیں پہچانی جاتی ہیں، بلکہ زمانہ ان سے پہچانا جاتا ہے۔ علامہ اقبال نے خود اپنے شعر میں اسی بات کو بہترین انداز میں پیش کیا کہ مہرو مہو انجم کا محاسب ہے قلندر، مہرو مہو انجم کا محاسب ہے قلندر، ایام کا مرکب نہیں راکب ہے قلندر۔ یہ سورج، ستارے اور چاند کا جو اوقاتی نظام ہے، ایک عہد ساز شخصیت اس سے بالا تر ہوا کرتی ہے۔ ایک عہد ساز شخصیت کے اوپر ایام سواری نہیں کرتے ہیں کہ وہ جدھر چاہیں اس شخصیت کو پھیر دیں، بلکہ وہ شخصیت زمانے کے اوپر سوار ہوتی ہے اور جدھر وہ چاہتا ہے زمانے ادھر گردش کرتے ہیں۔ یہ شخصیتیں وقت کی انگلیوں کو تھام کر نہیں چلا کرتی ہیں، بلکہ وقت کے پنجے میں ان کی انگلیاں ہوتی ہیں۔ بہرحال اقبال نے امام خمینی کے زمانے کو نہیں دیکھا، لیکن جب علامہ اقبال نے ایران کی قوم کو خطاب کیا ہے تو ایران کی قوم کو خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ایک ایسے مرد مجاہد، ایک جری، ایک حق آگاہ، حق آشنا، حق نواز پیشوا اور رہبر کی خوشخبری دی، ایرانی قوم کو یہ پیغام دیا کہ میں تمہارے زندان کے روزن سے ایک ایسے چہرے کو دیکھ رہا ہوں جو آ رہا ہے اور غلامی کی زنجیروں کو توڑنے والا ہے۔ اقبال کے شعر کو ہم ایک حساس شاعر کی پیشنگوئی کہیں یا ایک مایوس قوم کے لیے امید افزا قول سے تعبیر کریں، لیکن جب ہم حالات و کیفیات کے اعتبار سے دیکھتے ہیں، عزم و مجاہدات کے اعتبار سے دیکھتے ہیں، تو یہ شعر امام خمینی کی ذات والا صفات پر پوری طرح صادق آتا ہے۔ جب میرا موضوع علامہ اقبال کی شاعری کے تناظر میں امام خمینی کا مطالعہ کرنا ہے تو ایک بات اور بھی یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ قائد کے اندر تمام تر صلاحیتوں کے باوجود ملت کے اندر، قوم کے اندر اکتساب و انجذاب کا جذبہ، قبول کا جذبہ اور قبول کا ظرف ہونا، اطاعت کا جذبہ ہونا یہ بہت اہم ہوا کرتا ہے، ورنہ امام علی علیہ السلام جیسا قائد مدینہ میں تنہا کر دیا جاتا ہے، امام حسن علیہ السلام جیسا مدبر امام معصوم نام نہاد دوستوں کے ظلم کا نشانہ بن جاتا ہے۔ ائمہ ہدا علیہ السلام کو دنیا بادشاہان وقت کے آگے قیادت کے لیے قبول نہیں کرتی ہے۔ آج کے زمانے میں آیت اللہ شہید سید باقر الصدر جیسا عالم و مجاہد روضہ امیر المومنین سے مجمع عام میں گرفتار کر لیا جاتا ہے،
और फिर शहीद कर दिया जाता है। लेकिन हज़ारहा अफरीन और सदहा तहसीन मिल्लत ईरान पर कि सावाक के गुमाश्तों का बयान है कि इमाम खुमैनी को रात के सन्नाटे में भी गिरफ्तार करते हुए हम आवाम से खौफजदा थे। तो अल्लामा इकबाल जैसा हसास शायर इस नमनाक सरजमीन की ज़रखेज़ी को जब महसूस करता है तो आवाज़ देता है कि तेहरान हो गर आलम मशरिक़ का जनेवा, तेहरान हो गर आलम मशरिक़ का जनेवा, शायद कुरे अर्ज़ की तकदीर बदल जाए। यानी इकबाल जानते हैं, उन्हें इस बात का बखूबी एहसास है कि वो मामलात जो यूरोप की इस्तेहसाल गाहों में तय हो रहे हैं, जो यूरोप की सरजमीन से अंजाम पा रहे हैं, अगर उन्हें उनका इख्तियार ईरान को दे दिया जाए तो अक़वाम दुनिया तक उनका हक़ अदल और मसावात के साथ पहुँचाया जाएगा। इकबाल और ईरान के ताल्लुक़ से बहुत सी बातें कही जा सकती हैं, लेकिन चूँकि मौजू में इकबाल का मर्द मोमिन है और मर्द मोमिन गैर मज़कूर न रह जाए, लिहाजा मैं इस गुफ्तगू की तरफ आता हूँ। इकबाल के कलाम में जो मर्द मोमिन का लफ्ज़ मिलता है जा बजा, अगर नाक़िदीन की नज़र से देखा जाए तो उसे नक्शे की देन बताया जाता है, लेकिन उसी मर्द मोमिन को अगर आप आयात कुरानी से मिलाते हैं तो आपको बखूबी एहसास हो जाएगा कि इकबाल के इस फ़लसफ़े का माखज़ो मदरको मंबा कुरान हकीम है। इकबाल की एक पूरी नज़्म है जिसका उनवान ही मोमिन है, उसमें एक शेर कहते हैं, हो हल्के यारां तो बरेशम की तरह नर्म, हो हल्के यारां तो बरेशम की तरह नर्म, रज़्म हक़ो बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। ये शेर सूरह फतह की आये करीमा के एक टुकड़े का मुकम्मल तर्जुमा है जिसमें खुदा इरशाद फरमाता है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम, कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और जो उनकी मईयत में हैं वो कुफ्फार पे सख्त हैं, आपस में रहमदिल हैं। इमाम खुमैनी की ज़िंदगी और सीरत का अगर मुतालिया किया जाए तो तमाम अक़वाम आलम को जो मज़लूम हैं, उस मज़लूम कौम का ख़ुद को हिस्सा समझते हुए कमाल तरहम का मुजाहरा किया है। चूँकि मुस्तज़फ़ीन आलम के मसीहा एक अलग उनवान है, लिहाजा इस गुफ्तगू को न छेड़ते हुए इमाम खुमैनी का सिर्फ़ एक कौल आपके सामने ज़िक्र करूँ। वो कहते हैं कि इनकलाब इस्लामी जहान के लिए रहमत है, न सिर्फ़ के मुसलमान के लिए और मोमिनों के लिए बल्कि जहान के लिए रहमत है। इसी इनकलाब इस्लामी के साय में काफिरों के हकूक़ भी महफूज हैं, मुशरिकों के हकूक़ भी महफूज हैं और तमाम आलम इंसानियत के हकूक़ महफूज हैं। इसलिए कि ये इनकलाब इस्लामी उस मंशूर को नाफिज करता है जिसे अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन के साथ भेजा है। अगर हम इमाम खुमैनी नहीं, बहुत से मुजाहिदीन और उलमा की रविश इस आयत करीमा के ज़ेल में और इकबाल के शेर के तनाज़ुर में पढ़ते हैं तो हमें उनका कमाल तरहम और बातिल के मुकाबले में उनका कमाल गज़ब साफ दिखाई देता है। शहीद नवाब सफ़वी जिनकी शहादत 1954 में हुई और इमाम खुमैनी से कबल इनकलाब के लिए कोशा अफराद में आपका नाम है, उनकी ज़ौजे मोहतरमा इनकी शहादत के बाद इंटरव्यू में बयान करती हैं कि हमारे घर में अक्सर मुजाहिदीन की नशस्तें होती थीं और उनमें शहीद नवाब सफ़वी बिल्कुल गुस्से के आलम में हुक्मरानों का ज़िक्र करते थे और अगर ज़रूरतन मैं उन्हें घर के अंदर बुलाती तो मेरी हैरत की इंतहा नहीं होती थी कि वो शख्स जिसका गैज़ो गज़ब से भरा हुआ लहजा मैं हुजरे के अंदर समात कर रही थी उसका हंसता हुआ चेहरा मेरे सामने आता था। जी हाँ अज़ीज़ो, जिनका गुस्सा अल्लाह के लिए होता है, जिनकी ज़िंदगी ऐसी होती है कि अलहुब्बु लिल्लाह वलबुग्ज़ु लिल्लाह, उनका गुस्सा इसी अंदाज़ का होता है कि जब वो बातिल के मुकाबले में होते हैं तो गज़ब शदीद का पैकर होते हैं, लेकिन जब हक वालों के चेहरे इनके सामने आते हैं, खुदा वालों का चेहरा, तो इनका गुस्सा काफूर हो जाता है। मगर जिनका गुस्सा उनके नफ्स की देन होता है फिर उनका गुस्सा सास से अयाम और अयाम से सालों तक मुहित होता चला जाता है। इकबाल की इसी नज़्म का दूसरा शेर है कि अफलाक से है उसकी हरीफाना कशाकश, खाकी है मगर खाक से आज़ाद है मोमिन। ये बड़ी अजीम हकीकत को इकबाल ने दुनिया के सामने पेश किया है कि एक मोमिन अपने वजूद बदनी में तो खाक के उनसुर से बना हुआ होता है लेकिन इसकी सरिश्त मलकूती होती है, इसकी तबीयत फलकी और अरशी हुआ करती है। खाकी है मगर खाक से आज़ाद है मोमिन, ये इंसान ये वही टूटा हुआ तारा है
जिससे आसमाने बंदगी के सितारे यानी फरिश्ते भी सहमे हुए रहते हैं, क्योंकि इंसान के अंदर माह कामिल बनने की तमाम तर सलाहियतें पाई जाती हैं। अगर यकीन और ईमान को बरुए कार लाए तो आला मदारिज तक पहुंच सकता है, और फिर इसी यकीन के सहारे मोमिन मैदान हक में बग़ैर तेख के लड़ने के लिए भी तैयार हो जाता है। ईरानी मुजाहिदीन के पास क्या था उस वक्त जो वो शाह के मुकाबले में निकल आए, इमाम खुमैनी के पास क्या था, लेकिन यकीन मोहकम था कि तस्बीह को लेकर टैंकों के मुकाबले पे आ गए, तस्बीह लेकर जदीद आलात और हथियारों के सामने आ गए। ईरान पे मुसल्लत की गई 8 साल जंग में ईरान के पास कुछ न था, बेबजाती थी, मादी ताकत के एतबार से ईरान खाली था, लेकिन दुनिया ने देखा कि उन यकीन से भरे हुए उन्हीं सीनों ने इराकी टैंकों को नाकारा कर दिया। और अल्लाह ने इसी कौम का जिसका सीना यकीन से पुर होता है कुरान मजीद में जिक्र करते हुए कहा है कि वइन तवल्लो, अगर लोग फिर जाते हैं तुमसे तो जान लो अन्नल्लाह मौलाकुम, अल्लाह तुम्हारा मौला है, और फिर अल्लाह से बढ़कर कोई मौला और कोई नसीर नहीं हो सकता। यही कौम है जो मुस्तकबिल में शहीद होती है, यही मोमिन जिसे कौम शहीद कह के सूरह आले इमरान में जिसका तारुफ खुदा ने किया है, तो इस अंदाज में जिक्र होता है कि अल्लज़ीना क़ाल लहुमुन नास, जब इनसे कहा जाता है कि इन्नन्नास क़द जमाउ लकुम फख़शौहुम, कि लोगों ने तुम्हारे लिए लश्कर जमा कर रखे हैं, अहज़ाब तश्कील दिया है, मुख्तलिफ गिरोहों को तुम्हारे मुकाबले पर जमा किया है बातिल ने, फख़शौहुम, इनसे खौफ खाओ, डरो, तो ये खौफ नहीं खाते, इनकी कलबी हालत क्या होती है, कुरान कहता है फ़ज़ादहुम ईमाना, इनके ईमान में इजाफा हो जाता है, और ये कहते हैं कि अल्लाह हमारा वकील है, अल्लाह बेहतरीन कारसाज है। गुफ्तगू ज़्यादा तूलानी ना हो जाए इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को एक शेर के साथ ख़त्म कर दूँ, वरना कलाम इकबाल में मोमिन और मोमिन की तारीफ में बहुत से अशार हैं। एक आखिरी शेर इकबाल का पढ़ दूँ जो काफिर और मोमिन की तफरीक करते हुए कहते हैं, काफिर को अगर इस्तिलाही मानों में देखा जाए तो गैर मुस्लिम को काफिर कहा जाता है, लेकिन अगर उमूमी मानों में देखा जाए तो कुफ्र के हज़ार जाविये हैं। हम भी अपनी ज़िंदगी में किसी कदर लुगवी एतबार से कुफ्र का इरतकाब करते रहते हैं, अगर हम उस कुफ्र को तर्क करके सरापा तस्लीम हो जाए और ईमान को अपने दिल में जगह दे दें तो हम भी उसी मंजिल पे पहुंच जाएं जो ईमान की आला तरीन मंजिल है। तो ये हालत हो जाए जो इकबाल जिक्र करते हैं कि काफिर की ये पहचान कि आफाक में गुम है, काफिर की ये पहचान कि आफाक में गुम है, मोमिन की ये पहचान कि गुम उसमें है आफाक। ये दुनिया जो अजायब व गराइब से लबरेज है, ये कायनात जो तहय्युर से भरी हुई है, जिसका मुशाहिदा, जिसका मुतालिया, जिस पर तहकीक मुफक्किरान और दानिश्वर करते रहते हैं, लेकिन अगर एक इंसान मोमिन हकीकी बन जाए जिसका सीना ईमान और यकीन से पुर हो, तो उस इमाम खुमैनी जैसे मोमिन की शान ये होती है कि ज़माना आता रहता है, जाता रहता है, लेकिन उस शख्सियत पर मुतालिया और तहकीक का काम कभी ख़त्म नहीं होता है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।